है इन इंसानों ने तो नाक में दम कर रखा है। मुझ में भी दुनिया भर की ऐसी ऐसी गंदगी डालते हैं कि पूछो ही मत। खुद से ही घिन आने लगी है अब तो मुझे। ऊपर से हाफती खांसती हवा आकर पानी के किनारे पसर गई। क्या बात है बहन, बहुत थकी हुई लग रही हो। पानी ने हवा से प्रेम से पूछा। क्या करूं भाई, इन इंसानों ने तो जीना ही दुश्वार कर दिया है। इतना जहरीला धुआं, गाड़ियां, फैक्ट्रियां और न जाने कितनी ही तरह की दुर्गंधें। अब तो इतना बोझ लेकर मुझसे चला भी नहीं जाता। हवा थकी सी आवाज में बोली, सच है इन इंसानों ने तो नाक में दम कर रखा है। मुझ में भी दुनिया भर की ऐसी ऐसी गंदगी डालते रहते हैं कि पूछो ही मत। खुद से ही घिन आने लगी है मुझे अब तो। ऊपर से अपने भीतर बीमार और मरे हुए जीव जंतुओं को देखते हुए पानी अपनी दुखी आवाज में बोला। और मेरा तो हाल ही मत पूछो, धरती ने कहा। कहीं डामर, कहीं बड़ी बड़ी इमारतों से छाप दिया तो कहीं लोहे के बड़े बड़े सरियों से मेरे बदन में उतार दिए। ऊपर से हर थोड़ी दूर पर जगह जगह कचरे के ढेर लगे पड़े हैं। पॉलीथीन से मेरी उपजाऊ क्षमता भी खत्म करके खूब जहर फैलाते जा रहे हैं मुझ में। और फसलों का उत्पादन बढ़ाने के लिए न जाने कौन कौन सी जहरीले रसायन हर रोज मुझ में डालते रहते हैं और मुझे बंजर बना रहे हैं। यह सब कहते हुए धरती करहा पड़ी। अब भी तो तुम तब भी तुम तीनों तो कभी तूफान बनकर, कभी बवंडर के रूप में, कभी भूस्खलन करके कुछ तो सबक सिखा ही देते हो इन इंसानों को। मैं तो तुम तीनों को स्वच्छ रखता हूँ, जल के लिए बारिश के रूप में बारिश करवाता हूँ, हवा का प्रदूषण साफ करता हूँ और मिट्टी की जड़ें बांधकर उसे बचाता हूँ, मौसम को संतुलित रखता हूँ। और बदले में इंसानों ने मुझे क्या देते कुल्हाड़ी। वह तरक्की के नाम पे मुझे काटते हैं और अपने लिए प्राकृतिक आपदाओं को स्वयं बुलाता है और दोष हम सबको देता है। कितनी बड़ी बड़ी मुसीबतें झेलने के बाद भी उसे समझ में नहीं आता कि प्रकृति ही सबसे जरूरी होती है। उसे साफ रखना उसका कर्तव्य है। बूढ़े पेड़ की व्यथा पर बाकी सबकी आंखें ही भर आई। इंसान खुद अपना और प्रकृति का दुश्मन बना हुआ और दोष प्रकृति को देता है।